बिहारियों का दिमाग इतना खुरापाती होता है, ये बात रेलवे वाले भी मान लेते हैं। जहाँ रेलवे वाले प्लास्टिक से परेशान होते हैं, वहीं पे एक बिहारी आके पूरा कॉन्सेप्ट ही बदल देता है। इनका नाम है नाज वजीर, जो मुजफ्फरपुर बिहार के रहने वाले हैं। कि इनको ना प्लास्टिक से नफरत सी हो गई थी, क्योंकि इनके 7 साल का भतीजा जो होता है उनको कैंसर की वजह से मौत हो जाती है, क्योंकि इन्हें लगता है प्लास्टिक के कारण हो सकता है कैंसर का। और इसी चीज का सोल्यूशन ये निकालते हैं। जहाँ पे किसान मक्के के छिलके को बेस्ट समझ के जला देते थे, वहीं पे ये मक्के के छिलके का यूज करके बायो बेस्ड प्लेट, बैग और पैकेजिंग मटेरियल बनाना शुरू कर देते हैं। ये प्रोडक्ट्स रेलवे वाले को इतना ज्यादा पसंद आ जाते हैं कि एक ही बार में 30 लाख रुपए का ऑर्डर दे देते हैं, ताकि ट्रेनों में प्लास्टिक का यूज कम से कम हो सके। इसलिए कहते हैं ना, हर चीज का सोल्यूशन है। हमें प्रॉब्लम पे नहीं, सोल्यूशन पे ध्यान देना चाहिए।